तुम तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना। लेकिन ये लड़का अपने गर्लफ्रेंड को डराने के लिए सबसे पहले एक गुब्बारे को लेकर उसके अंदर सॉस को भरने लगता है। गुब्बारे के अंदर सॉस को भरने के बाद यह लड़का नकली प्लास्टिक के चूजे को लेकर उसके अंदर सॉस वाले गुब्बारे को डालकर साइड में रख देता है और असली चूजे को लेकर मशीन में डालने का नाटक करने लगता है। लेकिन इसकी गर्लफ्रेंड इसे ऐसा करने से मना करने लगती है। इतना कहकर इसकी गर्लफ्रेंड अपना काम करने लगती है, जिसके बाद यह लड़का असली चूजे को बॉक्स में छुपाकर नकली चूजे को मशीन में डालते ही कुछ ऐसा हुआ जो आप सोच नहीं सकते। लेकिन उसे देखने से पहले दुनिया के असली सुपर हीरो हमारे पापा हैं, जो इस बात को मानते हैं। केवल वही इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और जाते जाते कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिखें। लास्ट में ये लड़की बहुत ज्यादा डर जाती है, लेकिन ये सिर्फ एक प्रैंक होता है।